Assalamu alaikum. How are you? I am fine. Nice to see you once again. And we are at the location of Shalimar Garden. Why we are here? We are here for the musicians because there is an event held by Tariq Saab. And who is Tariq Saab? Tariq Saab is the CEO of Wild City. And he said me that please come to and come here and enjoy the event and cover your vlog. So we are here. और थोड़ी जी पंजाबी च भी गल करांगे कि हाफिज साहब दे नाल आना सी भाई ते हाफिज साहब जेडे ने वो अपनी वालदा दे नाल अपनी जुती लैन चले गए। ठीक है ते एन मौके ते मेरे घर भी जेड़ा वो कजन आ गए। ठीक है ते मैं कहा जी मोस्ट वेलकम कजन है, चलो भाई उन्होंने नाल भी मुलाकात करनी तो थोड़ी सी उर्दू में भी बात करते हैं। ठीक है कि हमने अब हाफिज साहब के बगैर आ गए हैं, चलो इवेंट को कवर करते हैं क्योंकि इवेंट का जो है वो 5:30 बजे तक टाइम है तो उसको हम ख़त्म करेंगे। वो जाके देखते हैं, अटेंड करते हैं। शायद तारक साहब भी आए हो, तारक साहब से भी मिलते हैं और सामा जो है सामा चौधरी एंकर पर्सन उसको भी जाके मिलते हैं। तो देखते हैं कौन कौन आया कौन कौन नहीं आया। तो बाकी जो म्यूजिशियंस आए हैं यहाँ पर उनको भी देखते हैं कि वो क्या गाना गा रहे हैं, क्या कर रहे हैं। अगर तो कॉपीराइट ना आया तो उनके गाने को कवर करेंगे, नहीं कर सके तो फिर हमारा जो म्यूज़िक है वो तो आएगा ही आएगा। ठीक है तो माशाल्लाह जो सिस्टम है वो ओपन है, हर चीज ये चल रहे हैं, फुहारे वगैरह चल रहे हैं जी। तो हाफिज साहब के बगैर आए हैं जी। हाफिज साहब अब मैं क्या कर सकता हूँ, अब वेट करते हैं जी गाइस। अगर तो वो आ गए तो ठीक है। बीबियां लगता है पहली बारी बैठियां में चीका ही मारी जा रही हैं, चीका ही मारी जा रही हैं। तो चलते हैं ऐसा ऐसा जी आगे, देखते हैं ढूंढते हैं कि कहाँ फंक्शन हो रहा है। पहले तो मैं डर गया, मैं कहा पता नहीं शायद फंक्शन हो भी रहा है या नहीं, लेकिन हल्की हल्की सुरीली सुरीली आवाज आ रही है। तो अभी चलते हैं अंदर। तो जी गाइस मुझे नजर आ चुका है, काफी आवाज आ रही है, कवाली भी हो रही है, गाने भी गा रहे हैं लगता है। तो नीचे वाली जगह पे उन्होंने ना वो किया है सेटअप मेरे ख्याल से, क्योंकि पहले जो है ना वो यहाँ पे ही ओपन है, ऊपर ही यहाँ पे ही हो रहा होता है म्यूजिक। तो इस बार जो है वो ऊपर तो नहीं उन्होंने किया, वो नीचे किया है। वहां ऊपर से देख रही है, आपको ऊपर से भी इंजॉय करवाते हैं। धूप इस साइड से पड़ रही है तो थोड़ा सा हमारा जो चेहरा है वो इस धूप में भी साफ आएगा। साइड से काफी धूप पड़ रही है तो इधर से शैडो है वो पड़ रहा है हमें। तो सामने आ गया जी, लोकेशन हमारी आ गई है, नजदीक पहुंच गए हैं। अभी जाके देखते हैं, पहले ऊपर से कवर करते हैं फिर तारक साहब को ढूंढते हैं, क्योंकि तारक साहब को जो है हाजिरी देनी जरूरी होती है। वो खुश होते हैं, बड़े रिस्पेक्टफुल है मेरे लिए। तो उनको मिलते हैं, उनसे पूछते हैं नेक्स्ट इवेंट कब आ रहा है, फिर उसको जाके कवर करेंगे। हम अवाम हैप्पी है बहुत ज्यादा, जो है ना खुश हो रही। चीखे मारना लड़कियों का काम है, वो तो एंजॉय ऐसे ही करती हैं, अपना जो शो ऑफ करवाती हैं ना वो एंजॉय इसमें ही करती हैं, चीखे मार के। चलो एंजॉय था एंजॉय, साडा भी एंजॉय। तो जी गाइस तारक साहब ने बहुत अच्छा फंक्शन जो है वो किया, ऑर्गेनाइज किया हुआ है। तारक साहब ने तो माशाल्लाह कुर्सियां शुर्सियां भी लगवाई हुई हैं। तो अब तो देखते हैं जाके, बिना नीचे जाके देखते हैं। ऊपर से जितना मैं कवर करवा सकता हूँ आपको करवाता हूँ, ठीक है। उसके बाद नीचे जाते हैं, फिर नीचे जाके अटेंड करते हैं। पहले ऊपर से तो आपको थोड़ा और दिखाता हूँ, लोकेशन जो है ना सीन दिखाता हूँ और काफी। आपकी खातर जो है वो नीचे आ गया हूँ, ठीक है। तो मुझे आने की इजाजत नहीं थी, पहले कह रहे थे कि जी आप नीचे नहीं जा सकते। मैं कहा जी क्यों नहीं जा सकते, वजह कहते जी नहीं अलाउ नहीं है, फैमिली के बगैर आप नहीं जा सकते। मैं कहा क्यों नहीं जा सकते। तो मैंने फिर माशाल्लाह अपने रिस्पेक्टफुल पर्सन तारक साहब का जो है इंट्रोडक्शन करवाया, तारक साहब का हवाला दिया, ठीक है। मैंने कहा जी तारक साहब ने स्पेशल इनविटेशन दिया है, ये आप फ्लैक्स चेक कर लें, ये आप उनका नंबर चेक कर लें।
तारक साहब वार्ड सिटी सीईओ जो है उन्होंने बुलाया, तो आप मुझे जाने दें नीचे। कहते हैं जी वो गार्ड को बता दें, गार्ड के सामने फ्लेक्स की है, कहता है जी आप हमारे लिए मोहतरम में जाएं। तारक साहब क्या बात, सुभान अल्लाह। तो हम नीचे आ चुके हैं, फैमिली हमारे साथ नहीं है भाई, फैमिली हम नहीं ला सकते, हम नहीं आए। तो आपकी खातर, यूट्यूब की खातर, यूट्यूब फैमिली की खातर हम आए हैं। सारी आवाम ऊपर से देख रही है, वो देखें। जी गाइस, मैं तारक साहब तो नहीं मिले। तारक साहब जो हैं वो क्या कहते हैं अलहमरा चले गए, कह रहे हैं यार आप लेट आए हैं, थोड़ी देर पहले आप आधा घंटा पहले आए थे तो मैं वहीं था, क्योंकि मैंने जैसा कि आपको पहले बताया कि मैं लेट हो गया हूँ। तो तारक साहब जो है वो अलहमरा आर्ट चले गए, गैलरी वहाँ चले गए। तो कोशिश कर रहा हूँ कवर करूँ, तो मज़ीद कवर करते हैं, फिर इंशाल्लाह आपसे करते हैं बात, ठीक है। कैसी लगी आपको परफॉर्मेंस? ज्यादा शोर आएगा तो सब जंप करने के लिए तैयार है। लास्ट परफॉर्मेंस है, जंप लेकर सब पार्टिसिपेट करें। मैं दोबारा पूछूंगा, जंप करने के लिए तैयार है?
ड्रम हमने भी ले लिया, अब हम इसमें बजाएंगे। ले जी, फंक्शन खत्म हो चुका है, तो दें इजाजत। इंशाल्लाह मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में नए इवेंट के साथ नई जगह पे इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज। ब्रोलॉजी जिंदाबाद।